अस्सलाम वालेकुम फ्रेंड्स, वेलकम टू माय यूट्यूब चैनल कुक विद नीता। आज मैं आपके साथ एक ऐसी चाय की रेसिपी शेयर कर रही हूँ जो कि कोल्ड एंड फ्लू के लिए है। जैसे कि आपको पता है कि मेरा ख़ुद का भी गला बैठा हुआ है इस टाइम पे, तो अभी मैं आपके साथ जो शेयर कर रही हूँ आप ज़रूर उसको सर्दियों में बनाएं। और अक्सर हमारे जो है सर्दियों के अंदर गले ख़राब हो जाते हैं, नज़ला खांसी होता है, तो उसके लिए ये बहुत मुफीद है। तो चलिए बनाते हैं। यहाँ मैंने पैन के अंदर 2 कप के करीब मैंने पानी बॉईल के लिए रख दिया है। तो देखें यहाँ इस चाय के लिए जो इंग्रेडिएंट्स चाहिए हमें वो ये हैं। 2 मैंने यहाँ पे काली इलायची ली है, 1 बादियान का फूल लिया है, यहाँ पे 2 दालचीनी है, 4 मैंने लौंग ली है, 5 से 6 मैंने गोल मिर्च ली है, 2 मैंने सब्ज़ इलायची ली है, 1 तेज़पत्ता और आधा चम्मच मैंने अजवाइन लिया है। यहाँ पे मैंने हाफ़ टी स्पून पत्ती ली है और मैंने ये चौथाई है हमारा लेमन, ये मैंने लिया है और इसके अंदर हम डालेंगे शहद। बॉईल करने के लिए रख दिया है। अब इसके अंदर ये सारी चीज़ें मैं डाल रही हूँ और इसको उबलने तक मैं इसको ढक दूँगी। तो इसको पकते हुए कम से कम 10 मिनट हुए। अब मैं क्या करूँगी, इसके अंदर जो पत्ती मैंने रखी हुई थी वो मैं डाल दूँगी और इसको 5 मिनट मज़ीद और पकाऊंगी। तो देखिए यहाँ हमारी चाय जो है वो डन हो गई है। अब इसको मैं कप्स में निकालूंगी। तो देखिए इस तरह से मैं कप्स में निकाल के अब इसके ऊपर 2-2 कतरे इसके अंदर मैं थोड़े थोड़े नींबू डालूंगी। नींबू हमारे गले के लिए बहुत अच्छा है। अक्सर हमारे घरों में ये होता है कि जी खट्टा है, नींबू यूज़ ना करें खांसी में, लेकिन ऐसा नहीं है। और 1-1 टीस्पून इसके अंदर आप शहद डालें। माजरत के साथ मेरा गला बहुत ख़राब है, इसलिए थोड़ा व्लॉग के अंदर अगर तो यहाँ देखें मैंने चाय की रेसिपी आपके साथ शेयर की है। अगर आपको मेरी ये रेसिपी पसंद आई हो तो मेरे चैनल को लाइक करें, कमेंट सेक्शन में बताएं कि आपको मेरी ये रेसिपी कैसी लगी। सब्सक्राइब करना ना भूलें ताकि आप लोगों के लिए इस तरह की और रेसिपीज़ मैं लाती रहूँ। तब तक के लिए अल्लाह हाफ़िज़।